स्वागत है आप सबका ब्रांड न्यू ट्रेन ब्लॉग में। आई होप यू विल एंजॉय दिस ब्लॉग। फिर से रख देंगे। While watching this, you will feel that you are also part of this journey. So, start करते हैं जर्नी। ये हम घर से निकल रहे हैं। घर से निकलते वक्त आंखों में आंसू आ ही जाते हैं। मैं जहाँ से भी निकलूँ भगवान के पास जाकर मुस्कुराने की वजह गुनगुनाने काफ़ी दिनों बाद ट्रेन का सफ़र कर रही हूँ मैं। मेरे लिए भी बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग आशवी की पहली जर्नी। She is traveling for the first time. ये वाइट ट्रेन है। फाइनली हमारी ट्रेन राजधानी एक्सप्रेस हुआ कि हमारी ये लेकिन रुको ना, अभी टिकट नहीं है आया है। आ गई। अरे हमारी ट्रेन नहीं है। हमारी ट्रेन आ गई। हमारी ट्रेन आ गई। हैप्पी टूडल्स, ये टूडल्स। मेरा एनसीआर 6 टूडल्स। मेरा बस रूट नंबर 6 है। इसमें सिर्फ पानी निकले। अथर्व का खाना हो गया है। अथर्व क्या क्या है आपके खाने में? आपको सोने में अच्छा लगता है? स्नैक्स अथर्व आपके स्नैक्स में क्या क्या है? डू यू नो द थिंग्स? मिक्सचर है और सैंडविच है। ध्यान से खाओ। लड्डू भी है, लड्डू भी है। ट्रेन चल रही है। मुझे लगता है हमारी पिकनिक ट्रेन में ही हो रही है। पिकनिक चल रही है और मैं और एंजॉय कर रही हूँ। एंजॉय बेबी, एंजॉय। मजा आ रहा है ना? मजू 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 मजू। मैं तो पूरा लड्डू खा लिया। सैंडविच खाओगे? आप पूरा लड्डू खा के दिखाओ। हाँ मैं ये आपको कौन सी यमुना नदी है ये? हाँ। ये देखो आपके लिए ही भेजे सब लोग। यमुना नदी खतरे के निशान आपके लिए से बह रही भेजे। है। दिल्ली में बाढ़ का खतरा और हम थैंक लोग यू। जा रहे हैं। कुकमैन है वो, कुकमैन है ना, उसे कुकमैन भी कहते हैं। थैंक यू कुकमैन। तो आपको कहना है थैंक यू कुकमैन। कुक मैन नहीं कहते, जस्ट कुक अंकल या कुक सिर्फ। थैंक यू कुक अंकल। लो सैंडविच। पापा आपको ऐसे करना है। और आपको कुक अंकल ने कुछ नहीं दिया? आप सैंडविच खाओ। मैं आपको तो- कुछ नहीं दिया हाँ, कुक ये अंकल वाला ने? सैंडविच खाऊंगा। ये हाँ ठीक है, ये मैं ये वाला खा लूंगा। चाय कैसे बनाओ सिखाओ। खोल लीजिए हमारा। ठीक है, दो पैना। ओके ठीक। आराम से पिकनिक डू करें। यू फाइंड एनी डिफरेंस? मम्मा आप पिकनिक कर रही हो? आप मेरी दूध बना रही हो? क्या मैं चाय बना रही हूँ बेटा, चाय। मिल्क भी बनाना। मिल्क भी बनाना? हाँ ठीक है ठीक है। इसमें बहुत मीठा नहीं होगा, बस मिल्क ही होगा। ठीक है। ओनली मिल्क। ये ना मिल्क, हाँ चोट लिखो। ये बन रही है इसे मेरी कॉफी चाय। कहते हैं। चोट ले जाएगा ना। मम्मा चाय पिएगी और पापा आप पियोगी कॉफी। आओ नीचे आओ, रुक जाइए। सुन चिल्लाते हैं तो मिल्क के लिए। तो मैं कैसे नीचे आऊँ?
आप उतारोगे ना मुझे ऐसा आ गया आराम से आराम से आराम से मिल्क मिल्क जानना नहीं लगता। उस बैग पे बैठ जाओ मैं दे रही हूँ बैठ जाओ जा। कैसा बना है मिल्क? अच्छा है। कितने पॉइंट्स दोगे 10 में से कितने पॉइंट्स दोगे मिल्क को? गुडू गुडू एक गुडू गुडू एक गुडू गुडू मुझे लगता है आज ट्रेन पर ही पिकनिक हो रही है हाँ बहुत बढ़िया। तुम बुक नहीं लाए हो अपने, तुम थोड़ा सा पढ़ाई भी कर लेते। हेलो साइमन, हाउ आर यू? आई एम फाइन आर यू एंजॉयिंग? यस मुझे ऊपर सोने में बहुत मजा आता है एंजॉय बट डोंट शाउट। तुम्हें तो रोलर कोस्टर लग रहा होगा ना ऐसे आज पापा ने झूले में नहीं ऐसे ऐसे झूल के ऐसे नेक्स्ट डॉलर की जरूरत है ऐसे ऐसे कुछ ना कुछ झूल रही है ना कुछ ना कुछ। अरे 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 ओ सब ठीक। ये रहे मेरे प्यारे सूर्यदेव। रात को मुझे दूध ब्रश भी करना है कल Christian Masjid are student relief camp. Oh my God, such a beautiful scene. मैं कुछ देख रहा हूँ बेबी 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 मुझे देखो ज़्यादा वैसे मत करो तो गिर जाओगे तो पकड़ के रहना। में सफर करने का स्वागत है हेलो हाँ ये हेलो। बोलना है ठीक है हेलो। पापा ठीक सही हाय है। पापा हेलो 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 बोला भी उसने। हेलो पापा हाँ बिल्लो ट्रेन में हेलो सफर करने का स्वागत है हाथ खुल रही हेलो ट्रेन में सफर करने का स्वागत है हेलो हेलो बेटा चलो हेलो हेलो करो हेलो हाउ डू यू डू टेल मी हाउ डू यू डू हेलो हाउ डू यू डू हाउ डू यू डू हेलो लेकिन अब वो तो देगा ना कॉन्ट्रैक्टर को ही ना वो थोड़ा बनाएगा। महिमा के लिए आवे आज वह हम अनजान का मत तकलीफ था हम लिखे है भाई अच्छा महिमा को हॉस्टल है मैं दुकान में है हाँ तो दिल्ली में सारे कार्ड बता रहा है ना। लाइट अपना लाइट अलग है दूसरा तो काट काट के बनाते रहिए तो अलग है ना। हाँ, very good. अब ये वाला राइट इसको रख लो राइट को कर लो हाँ ऐसा चल रहा है
चल लेट चल गुड मॉर्निंग बेबी. यहाँ पे अपना शूज है तो इधर ये जो है ना जय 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 जय.